सफ्ट ड्रिंक्स बोझे पिकअप भितर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होती दुई जन गिरफ होती सोनपुर सहर ब्लॉक छक निकट बेंडिंग जोन निकटर कफ सिरप जबत कर पुलिस आखि बर्तवा सफ्ट ड्रिंक्स बोझे पिकअप भितर होता कफ सिरप चालाण कौन सूत्र खबर पर पुलिस पिकअप गाड़ी को अटकाई जांच कलापर गाड़ी 25 पेटी कफ सिरप बाहरी तेबे एक्जिक्यूटिव मैजिस्ट्रेट उपस्थित में कफ सिरप सबको गणति पर ताहा मोट 3750 बोतल कफ सिरप रही जमापड़ी बोतल रही प्राइस हिसाब से ताहा 7,50,000 होता बेले मार्केट दर हिसाब से यह 20 लाख टंकार अधिक होगी एसपी सूचना देते। पुलिस पिकअप गाड़ी और कफ सिरप जबको जबत करने सह दुई युवकों को गिरफ्त कर अधिक तदंत जारी रखी तेबे जबत कफ सिरप कटक आसुवा बेले यह बलांगीर और बरगढ़ को चालाण होता पुलिस तदंतर जमापड़ी 150 माने पेटी कफ सिरप बाहरी बोतल संख्या अच्छी 3750 और मार्केट प्राइस तार जोटा प्राइस रे अच्छी 200 लाख पर बोतल ताको जदि कैलकुलेट करा जिवो ताले 7,50,000 अच्छी तार वर्तमान प्राइस जोटा अच्छी कि मार्केट वैल्यू देखा गले ये मोर देन 20 लाख कफ सिरप ये अंचल को आसी विभिन्न लोक मान को सप्लाई करा जाउची एवं युव समाज एथरे बेसी अफेक्टेड होचंदी तेणु ये कफ सिरप को संभाल धरिया जो जो मैंने इनवल्व होती से तो मुख्य बर्तमान दुई जन धरा पड़ी आउ जो मैंने इनवल्व होती निश्चित भाव में स्टेप निया कटक साइड रू आसला यहाँ सोनपुर थ्रू देखिए बलांगीर और बरगढ़ जिला को जीव आम पाखे जहाँ प्रारंभिक सूचना अच्छी।